अभी कुछ देर पहले एक पेशेंट देखा था जो कि बर्न का आया था, उस पर गर्म पानी गिरा है। तो मैं ये एक स्लोगन वालिदैन को देना चाहता हूँ, अगर बच्चों को जलने से बचाना है तो उन्हें किचन से दूर रखना है। तो ये पैगाम जो है सब वालिदैन के लिए है कि किचन के अंदर बच्चों को ना जाने दिया करें। जैसा अभी कुछ देर पहले एक पेशेंट देखा था जो कि बर्न का आया था, उस पर गर्म पानी गिरा है। तो मैं ये एक स्लोगन वालिदैन को देना चाहता हूँ, अगर बच्चों को जलने से बचाना है तो उन्हें किचन से दूर रखना है। तो ये पैगाम जो है सब वालिदैन के लिए है कि किचन के अंदर बच्चों को ना जाने दिया करें। जज़ा